साथियों, जय भीम। चमार पासी धोबी दानो, अहिर गडरिया, लोहार तेली क्यों मंदिर में जाते हो? धर्म ग्रंथों ने आपको शूद्र लिखा, फिर भी मूर्ति पूजा क्यों अपनाते हो? जो सुने धर्म ग्रंथ कानों में गरम तेल डाल दो, इनके वेद पढ़े जो उसके तन में जलती मसाल दो। हम पढ़ने गए तो किताबों में काश कबूतर पाया, इनके कहने से क्यों कर नाम अपनाया। हम सभी बहुजनों की गुलामी कैदी बाबा साहब ने छुड़ाया है, बराबरी का दिया सबको सम्मान, जुबा पर जय भीम नाम क्यों नहीं आया है। आपका स्वाभिमान सबका संविधान। जय भीम, नमो बुद्धाय।